Good afternoon, children. Today we will learn one new chapter, that is from your English grammar. Okay. WH questions. That is the chapter number 25. Chapter number 25. This is the last chapter. After this chapter, our syllabus has been done. And next class, I will start revision. And I will take the class test also. Right? So, today we will learn one chapter, that is who, what, where, which, why, when, and how. Okay? All are question words. Okay? All are question words. In these words, are going to make questions. What is your name? Where are you going? Who is your teacher? Why are you crying? When you will go to sleep? How you will go to school? How you will come to school? So all these words are questions words. Words which help to ask questions are called question words. Okay, question words kise kehte hain? The words which help to ask questions are called question words. So, who, where, what, when, which, all are question words. Now, I will give you some example. Through example, you can understand the question words. Suppose I will give you one sentence. Who is your teacher? Who is your teacher? Aapke teacher kaun hai? To ye who word ke se hum aapse pooch sakte hain ki aapke teacher kaun hai. So the question words help you to ask the question. Okay? Question words help you to ask the question. Clear? Next. Where do you stay? Aap kahan rehte ho? Where? Where do you stay? Aap kahan rehte ho? So ye jo word hai where, W-H-E-R-E, where, is word se main aapse pooch sakti hu ki aap kahan rehte ho. Jab bhi aap kisi se poochoge ki where are you going, aap kahan ja rahe ho, where do you stay, aap kahan rehte ho, where are you going, aap kahan ja rahe ho. So ye where question word se आप किसी से इस तरह का क्वेश्चन पूछ सकते हैं. नेक्स्ट, हाउ विल यू गो टू होम? आप कैसे अपना घर जाओगे? हाउ मीन्स कैसे, वेयर मीन्स कहां, हु मीन्स कौन, हु इज योर टीचर, हु इज योर ब्रदर, आपके भाई कौन है, who is your sister, आपके sister कौन है, how means कैसे, how will you go home, आप कैसे घर जाओगे, I will go to home by car. Okay, how will you go home, आप कैसे घर जाओगे. Okay, अगर कोई काम किसी ने कर लिया
और वो आपको सीखना है तो आप पूछ सकते हो हाउ इज इट डन, ये कैसे हुआ। सपोज एक अच्छा रेसिपी है, एक अच्छा रेसिपी आपके फ्रेंड ने या आपके मम्मी ने बनाया, तो आप अपने मम्मा से पूछ सकते हो हाउ इज इट डन मम्मा, प्लीज टेल मी। सो यू विल आस्क टू योर मदर प्लीज टेल मी हाउ इज इट डन, ये कैसे संभव हुआ, आपने कैसे इस काम को कंप्लीट किया, कैसे इतना अच्छा रेसिपी बनाया। हाउ मीन्स कैसे, हाउ विल यू गो टू स्कूल, आप कैसे स्कूल जाओगे, हाउ यू विल कम टू स्कूल, आप स्कूल से कैसे वापस आओगे, हाउ विल यू गो टू योर फ्रेंड्स हाउस, आपके फ्रेंड्स के घर आप कैसे जाओगे। दैट टाइम यू हैव टू यूज हाउ। क्लियर। नेक्स्ट, दैट मीन्स हु इज योर टीचर, वेयर डू यू स्टे, हाउ विल यू गो टू होम, ऑल दीज सेंटेंसेस आर क्वेश्चन सेंटेंस। ओके, सो हु इज योर टीचर, वेयर डू यू लीव, how will you go to home, go home, all these sentences are question sentences. Can you give me some example of question sentence, Lavya? Lavya? Yes ma'am. Can you give me some more example of question sentence? मैंने अभी अभी क्लास ज्वाइन किया तो मैम समझ नहीं आ रहा मैम। क्वेश्चन, आप किसी से जब कोई क्वेश्चन पूछते हो तो कैसे पूछते हो। सपोज आपको एकलव्य से पूछना है, एकलव्य तुम्हारा नाम क्या है, तो क्या बोलोगे आप एकलव्य को। मैम व्हाट इज योर नेम, व्हाट आर नेम, व्हाट इज योर नेम। तो आपने क्या यूज किया, कौन सा वर्ड यूज किया सबसे पहले, व्हाट, डब्ल्यू ए टी व्हाट। तो आपने सबसे पहले कौन सा वर्ड का यूज किया मैम, व्हाट, व्हाट। दैट मींस दिस आर क्वेश्चन वर्ड, इस वर्ड से आप क्वेश्चन बना सकते हो। दैट मींस इट इज अ क्वेश्चन वर्ड, इस क्वेश्चन से, इस वर्ड से आप क्वेश्चन बना सकते हो। व्हाट, व्हाट आर यू डूइंग, आप क्या कर रहे हो, आप पूछ रहे हो ना उससे। क्वेश्चन मतलब किसी से पूछना है ना लव्य, क्वेश्चन मीन्स किसी से कुछ पूछना। तो जब हम किसी से कुछ पूछते हैं तब हमें सेंटेंस बनानी पड़ती है और वो सेंटेंस हम इस कुछ वर्ड के थ्रू बनाते हैं, जैसे कि व्हाट, हु, वेयर, व्हेन, व्हाई। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम क्या जान रहे हैं, कब हम हु के प्रयोग करेंगे, कब हम व्हाई यूज करेंगे, कब हम व्हेन यूज करेंगे। ओके, सो एकलव्य से लव्य ने पूछा जस्ट नाउ, लव्य आस्क्ड टू एकलव्य व्हाट इज योर नेम, इट इज आल्सो क्वेश्चन सेंटेंस। देशना, कैन यू टेल मी सम मोर क्वेश्चन सेंटेंस, क्या आप मुझे बता सकते हो और कुछ क्वेश्चन सेंटेंस जिसके सेंटेंस में कुछ क्वेश्चंस रहेगा, पूछना रहेगा, बोलो। योर टीचर, बोलो देखना, पूछना है आपको, कुछ भी पूछ सकते हो।
हिंदी में बोलो आप, आपको वृद्धि से कुछ पूछना है, कुछ भी पूछ सकते हो, बोलो क्या बोलोगे आप वृद्धि से, हिंदी में बोलो ना। वृद्धि ये तुम्हारी टीचर है, वृद्धि ये तुम्हारी टीचर है, दैट मीन्स यू आर आस्किंग अ क्वेश्चन टू वृद्धि, तो आप वृद्धि से पूछ सकते हो, वृद्धि इज इट योर टीचर, ये आपकी टीचर है, या आप ये पूछ सकते हो आपकी टीचर कौन है, हु इज योर टीचर, बोल सकते हो ना। तो जब भी हम किसी से कुछ प्रश्न पूछते हैं, क्वेश्चन करते हैं, तब हम इस वर्ड का प्रयोग करते हैं, कौन सा वर्ड, हु, वेयर, हाउ, व्हाट, वेयर, व्हेन, ये सब वर्ड का प्रयोग करते हैं, ठीक है। इस वर्ड से हम प्रश्न बनाते हैं, क्वेश्चन बनाते हैं। तो इस चैप्टर में हम ये जान रहे हैं कि कब हम कौन सा वर्ड का प्रयोग करेंगे, ठीक है। अब देखते हैं हु का प्रयोग कब होता है। हु इज गोइंग टू स्कूल, ये पिक्चर मैंने आपको दिखाया और दिखाती ये पूछी कि देशना कैन यू टेल मी हु इज गोइंग टू स्कूल, देशना आप मुझे जवाब दे सकते हो ये पिक्चर देख के, देशना बोलो हु इज गोइंग टू स्कूल। हाँ, ये पिक्चर देख के आपको क्या लग रहा है, हु इज गोइंग टू स्कूल, कौन स्कूल जा रहा है। The boy is going to school. The boy is going to school. Only you can give the answer. The boy. ये picture देख के आपको समझ में आ रहा है ना? ये boy bag लेके school जा रहा है. So who is going to school? When we are talking about a person, जब हम किसी व्यक्ति के बारे में बात करेंगे, कोई बच्चा हो गया, मम्मी, पापा, brother, mother, sister, grandparent, grandmother, teacher. कोई भी पर्सन के बारे में बात करेंगे तब हम हु का प्रयोग करेंगे। ओके, हु इज योर क्लास मॉनिटर, पर हम कोई भी थिंग्स के बारे में जब पूछेंगे तब हु का प्रयोग नहीं करेंगे। तो हु का प्रयोग हम कब करेंगे, जब व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट अ पर्सन। ओके, Who is your mother? आपके मम्मी कौन है? बहुत औरतें खड़े हैं और मैं आपसे पूछ रही हूँ कि देशना can you tell me who is your mother among all the ladies? वहाँ पर जितने ladies खड़े हैं उसमें से आपकी मम्मी कौन है? आपसे मैं ये पूछ सकती हूँ, can you tell me देशना who is your class monitor? आपके class के monitor कौन है? That means ये हम सभी पर्सन के बारे में बात कर रहे हैं, ना कि कोई जानवर के बारे में, ना कि कोई बुक्स के बारे में, ना कि कोई चॉकलेट के बारे में। हम हमेशा किसके बारे में बात कर रहे हैं, पर्सन, व्यक्ति के बारे में, तब हम हु का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो हु इज गोइंग टू स्कूल, द बॉय। अगर यहाँ पर एक लड़की का पिक्चर रहता तो आप क्या बोलते, द गर्ल। ओके, हु इज गोइंग टू स्कूल, अगर यहाँ पर एक लड़की का इमेज रहता तो आप क्या बोलते, मैम द गर्ल। दिशा, क्लियर, हु हम कब यूज करेंगे, मैं जब आप कोई पर्सन के बारे में बात करेंगे। आप एग्जांपल दे सकते हो मुझे? यस मैम, बोलो तो, कोशिश करो, मैं आपको हेल्प करूंगी। चलो मैं आप हिंदी में बोलती हूँ, आप इंग्लिश में बोलो, ठीक है। आपके बेस्ट फ्रेंड कौन है, इंग्लिश में बोलना है आपको, यू हैव टू ट्रांसलेट। सबसे पहले क्या लगाओगे, किसको लगाओ, आपके बेस्ट फ्रेंड कौन है, मैंने आपसे पूछा,
इसी सेंटेंस को आपको इंग्लिश में बोलना है, ठीक है प्रिशा? पहले आप क्या लगाओगे, किसको लगाओगे, लगाओ पहले इसको लगाओगे, डब्ल्यू एच ओ, who is your best friend? Absolutely correct, very good. Who is your best friend? आपका best friend कौन है? ऐसे आपको question बनाना है, who से, ठीक है? एकलव्य, एलव्य, yes ma'am. बोलो आप एक question बनाओ, who रहेगा जिसमें, मैं आपको हिंदी में बोल रही हूँ, ठीक है? आपके क्लास के क्लास मॉनिटर कौन है? क्लास मॉनिटर कौन है? सबसे पहले किसको लगाओगे? डब्ल्यू एच ओ, हु का प्रयोग करो, यूज करो हु को, हु बोलो मैम, हु क्लास, हु के बाद इज लगाओगे, हु इज क्लास मॉनिटर, हु इज क्लास मॉनिटर, ये भी पूछ सकते हो आप, हु इज योर क्लास मॉनिटर, मैं हिंदी में क्या बोल रही हूँ, आपके क्लास के क्लास मॉनिटर कौन है, तो हु इज योर क्लास मॉनिटर, आपके क्लास मॉनिटर कौन है, आप इसको इंग्लिश में बोल रहे हो, हु इज योर क्लास मॉनिटर, ठीक है? आप देशना से पूछ रहे हो, सपोज देशना अलग क्लास में है, आप एक अलग क्लास में हो, आप देशना से जाके पूछ रहे हो, एक्सक्यूज मी देशना, कैन यू टेल मी हु इज योर क्लास मॉनिटर, अगर देशना को पता है तो देशना बोलेगी यस आई नो, अगर देशना को पता नहीं तो देशना क्या बोलेगी, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता, ठीक है? तो हु क्लियर हो गया है, नेक्स्ट हम जा रहे हैं वेयर, वेयर मीन्स कहाँ, वेयर मीन्स हिंदी में क्या बोलते हैं, कहाँ, वेयर डज द फिश स्विम, कहाँ पर फिश तैरती है, वेयर डज द फिश स्विम, एकलव्य क्या होगा, क्या मैम क्या होगा आंसर इसका, वेयर डज द फिश स्विम, इन वॉटर, यस, सो वेयर मीन्स वेयर इज यूज टू आस्क अ प्लेस, वेयर हम कब प्रयोग करेंगे, जब हम प्लेस के बारे में पूछेंगे, बारे में पूछेंगे, क्लियर, यस मैम, सो वेयर इज यूज टू आस्क अबाउट प्लेस, तो मुझे कुछ दूसरा एग्जाम्पल दे सकते हो एकलव्य, जहां पर वेयर यूज होगा, मैम वेयर इज योर हाउस, यस एब्सोल्युटली करेक्ट, वेयर इज योर हाउस, मैं आपसे पूछ सकती हूँ एकलव्य, वेयर इज योर बुक, वेयर इज योर पेंसिल, Where is your pencil box? Where is your laptop? Yes, where is your pencil box? Where is your laptop? Correct. Pratyush Jain. Pratyush. Yes, ma'am. Where कहाँ प्रयोग होता है बेटा? Where हम कब use करते हैं? Ma'am, where मतलब वो कहाँ पर है? कोई सेंटेंस बताओ आप मुझे, अगर मैं कोई बच्चा सपना देख रहा है वो किसी से शादी कर रहा होता था, नहीं वो सपना देख रहा था जिससे वो शादी करता वो किस दे रहा था, प्रत्युष प्लेस के बारे में बोलना है, मैं आपसे हिंदी में बोल रही हूँ आप इंग्लिश में बोलो, प्रत्युष आपका शूज कहाँ है, इसको इंग्लिश में बोलना है, बोलो प्रत्युष,
बैक साइड, माय शूज इज बैक साइड। सार्थक, सार्थक, यस मैम। मैं आपसे अगर हिंदी में पूछूं, सार्थक आपकी शूज कहाँ है, इसको आपको इंग्लिश में मुझे बोलना है, कैसे बोलोगे आप? Where is my shoes? Where is my shoes? मेरा शूज कहाँ है? आपका शूज कहाँ है अगर बोलना है? Where is your shoes? तो where हम कब यूज कर रहे हैं? When we are talking about a place. So where is used to ask about place. Okay? Where is used to ask about place. क्लियर प्रत्युर, सॉरी सार्थक? यस मैम। ओके श्रेयल चोपड़ा, श्रेयल यस मैम। आप इतना दिन कहाँ थे बेटा, बहुत दिन एब्सेंट थे। मैं दूर गई थी। तो आप क्लास क्यों नहीं अटेंड कर रहे थे? आपसे मोबाइल से तो अटेंड करना है क्लास, आप कहीं भी जाओ। क्लास मिस नहीं करना है। अब से टेस्ट चालू होगा और वो टेस्ट का मार्क्स एनुअल एग्जाम में ऐड होगा। आप एब्सेंट रहोगे तो आपका एब्सेंट मार्क हो जाएगा एग्जाम में, है ना? So if you are going somewhere, please carry your mobile phone. Okay? So don't miss the class. So we now in this class we are talking about question words, है ना? Question word के बारे में हम discuss कर रहे हैं। पहले हमने क्या किया है? Who complete हो गया है, what हो गया है, अब हम where पढ़ रहे हैं। Where हम कब use करेंगे? Where is used to ask about any place. चलो मुझे एग्जाम्पल दो देशना। देशना, where use करना है मुझे, तो ऐसा कुछ सेंटेंस मुझे बताओ जहां पर where का यूज होगा। मैम, where does your bag? फिर से बोलो। देखो आप ये पूछ सकते हो, आपके मम्मा कहाँ है, आपके फादर कहाँ है, सिस्टर कहाँ है, आपके भाई कहाँ है, तो आप क्या यूज करोगे? वेयर वर्ड का यूज करोगे। कहाँ है मतलब प्लेस के बारे में बात कर रहे हैं ना। आपके पापा कहाँ है, वेयर इज योर फादर। Where is your mother? Where is your teacher? Where is your pencil? Where is your chocolate? Where is your school bag? That means वो सारे चीज, वो सारे person कहाँ पर है? हाँ ये जाओ। बोलो। Where is your mother? You can ask me. Where is your father? Where is your book? है ना? Where is your green color dress? Where is your orange color dress? Where is your pink color dress? ठीक है? कहाँ कब हमको where use करना है? अब next आ गए हैं हम how. हाउ मतलब कैसे, है ना? ये हम पहले किए थे। एक और एग्जाम्पल दे रही हूं मैं। हाउ इज यूज टू आस्क अबाउट डिस्क्रिप्शन और मैनर ऑफ डूइंग समथिंग। हाउ विल यू गो टू होम बाय कार, सो डिस्क्रिप्शन। नेक्स्ट, व्हाट आर यू गोइंग टू बाय, आप यहाँ पर क्या खरीद रहे हैं? I am going to buy ice creams. Okay,
नाउ कम टू व्हेन। व्हेन हम कब बात करते हैं? व्हेन हम जब कोई समय के बारे में बात करेंगे, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट टाइम। ओके, व्हेन इज योर बर्थडे, कब आपका बर्थडे है? When is used to ask the time? When do you eat dinner? At night. कब आप डिनर करते हो? रात को। When do you eat lunch? कब आप लंच करते हो? Afternoon. When do you eat breakfast? In the morning. So we are talking about time. हम समय के बारे में बात कर रहे हैं. That's why we are using when. So when is used to ask about time? When is used to ask about टाइम? ओके, अब मुझे वेन का एग्जाम्पल दो। सार्थक, सॉरी वृद्धि, वृद्धि। यस मैम। वेन, वेन रिगार्डिंग रिलेटेड कोई सेंटेंस बताओ मुझे। हम वेन कब करते हैं? वेन यू, When is your birthday? दूसरा कुछ? When is your shoes? No, wrong. When मतलब कब? अगर आप बोल रहे हो when is your shoes? When is your breakfast? When do you eat breakfast? Where is your breakfast? Where नहीं, when? When do you eat breakfast? Okay? When do you eat breakfast? When do you eat dinner? When do you eat breakfast? When do you eat lunch? When means time. Okay. When will your grandfather come to your house? आपके grandfather आपके घर कब आएंगे? When do your grandfather? When will your grandmother come to your house? When will your friend come to your house? When will your come to your house? आपके friend आपके घर कब आएंगे? That means we are talking about a time. ठीक है? श्रेयल चोपड़ा, श्रेयल मुझे दूसरा एग्जाम्पल दो जिसमें वेन का प्रयोग होगा। वेन मतलब समय, टाइम। बोलो। आप मेरे घर कब आओगे? ये समय टाइम बता रहा है। आप स्कूल कब से आओगे? समय बता रहा है टाइम। आप दोपहर में लंच कब करोगे? दैट मीन्स इट इज ऑल्सो टाइम। सो व्हेन यू विल कम टू माय हाउस, आप मेरे घर कब आओगे? When will you come to my house? Okay. When will you go to your grandmother house? आप अपने grandmother के घर कब जाओगे? Okay. When will you go to your grandmother house? Okay. Next example है why. Why मतलब क्यों? Why are you eating food? आप खाना क्यों खा रहे हो? Because I am hungry. Why are you crying? आप क्यों रो रहे हो? Because I want to go to park. मुझे पार्क में जाना है. Why is used? Ask about the reason. Why क्या पूछता है? आप कोई भी क्वेश्चन का कारण पूछता है. Reason. That's why we are using why. Why are you happy? Why are you laughing? Why are you jumping on the bed? Why are you running? आप इतना दौड़ क्यों रहे हो?
Why are you sleeping? अब अभी अभी सुबह सुबह सो क्यों रहे हो? So when we are asked any questions, it will tell about the reason. ठीक है? चलो एक और एग्जाम्पल दे देते हैं. एकलव्य, व्हाई? यस मैम. यूज व्हाई. बोलो. व्हाई आर यू गोइंग टू स्कूल? करेक्ट. प्रिशा, यस मैम. आप बोलो व्हाई. व्हाई आर यू क्राइंग? व्हाई आर यू क्राइंग, एब्सोल्युटली राइट. प्रत्युष, सार्थक, व्हाई डू यू कम लेट? वेरी गुड. व्हाई आर यू क्राइंग लव्या? व्हाई आर यू क्राइंग लव्या, वेरी गुड. देशना, आप बताओ. व्हाई? Yes, ma'am. बोलो आप why को लेके सेंटेंस बनाओ. Why are you going to school? ये एकलव्य ने बोल दिया है, कुछ नया बताओ, something new. Why are you going to house? Yes, correct. Lavya. Yes, ma'am. अब बताओ. मैम क्या बताना मैम? Why, why? Why? मैम समझ नहीं आया मैम. Why से आपको सेंटेंस बनाना है. Why मतलब क्यों? मैम मैम why? सार्थक वाई क्राइंग? वाई सार्थक इज क्राइंग? ठीक से बोलो. वाई सार्थक इज क्राइंग? वाई सार्थक इज लफिंग? वाई सार्थक इज जंपिंग? वाई सार्थक इज क्राइंग, कहते जंपिंग. Why Sarthak why Sarthak eating so much chocolate? Why मैं कुछ और बोल रहा हूँ. Why Sarthak is reading? Yes. Why Sarthak is reading? Why Sarthak is not writing? वो लिख क्यों नहीं रहा है, सिर्फ पढ़ क्यों रहा है? Yes. Why Sarthak is not reading? Why Sarthak is writing? Sarthak बिल्कुल पढ़ नहीं रहा है, Sarthak सिर्फ लिख रहा है. है ना? Yes, ma'am. श्रेया चोपड़ा. श्रेया, why? बोलो. Yes, ma'am. बोलो, सेंटेंस बनाओ आप जिसमें why रहेगा. Why? Why are you crying? कुछ नया बताओ, something new. Why are you so happy? Why are you so happy? आप इतना खुश क्यों हो?
Why are you so happy? है ना? So, time almost over. So, I am going to revise the chapter next class onwards. Okay? So, next class onwards, I will start revision. Syllabus has been done. Okay? So, next class, I will start revision. And I will start take class test also. That I will send you through message. मैं आप लोगों को मैसेज में इन्फॉर्म कर दूंगी कब टेस्ट लूंगी और ये टेस्ट में किसी को भी एब्सेंट नहीं होना है. मैं इधर गई थी, मैं दूर गई थी, मैं मुंबई गई थी, मैं दिल्ली गई थी, मैं नहीं सुनूंगी बिकॉज द क्लास इज गोइंग ऑन फ्रॉम एट होम. सो इट इज ऑनलाइन क्लासेस. सो यू हैव टू कैरी योर मोबाइल फोन और लैपटॉप. तो ये मैं एक्सक्यूजेस बिल्कुल नहीं सुनूंगी. आप जहां भी जाओगे अपना मोबाइल और लैपटॉप लेके जाओगे ताकि क्लास एब्सेंट ना हो, ठीक है? और क्लास अटेंड करना है, टेस्ट देना है. अगर आप एब्सेंट हो जाओगे तो एनुअल में भी आपका मार्क्स एब्सेंट रहेगा, मार्क ऐड नहीं होगा. जो भी मार्क्स आपको मिलेगा वो ऐड नहीं होगा. ओके, सो चिल्ड्रन टेक केयर, बाय बाय.